Okay, so hi everyone, I am Alok Kumar and currently I am working on the Click Concept as a software developer. So today we are gathered here for celebrating our World Clone Day, which is happening at 27th of April 2022. And if you consider like why we are celebrating this thing, so we generally want to know that everybody to promote our globe and its community and what we do into our open source contribution and the meetups and how we conduct that. So the main goal of the World Clone is to educate the public about the benefits of using clone and being its community member. And since this is a global event, it happens across like 29, 20 throughout the world and into the same day, and it is the 24-hour streaming service. So it does not stop like in 1 or 2 hours or 3 hours. It's connected mostly around 24 hours throughout the day from the different country and the different parts of world. So from the different parts of world, there are some different languages and the culture that there is. So we also celebrating the World Clone Day into India and using our regional language, which is called Hindi. So basically this is the way. So the first we started with the English as the introduction, but we might shift into the Hindi because Hindi is the regional language. And this is the first World Clone Day which is happening into the India. So we also wanted to know that we can also develop the clone website and everything into the India also. So let's get started. So basically me and the Nilesh sir is organizing this event. So Nilesh will talk to you after my talk and after my finishing. So let's get started. What we are going to discuss. So basically into the World Clone Day, we are going to discuss about the Clone 6 and the World 2. As you know that Clone 6 is recently released and it's fully focused into the UI and the new structure and the new fronting, which is called the World 2. So let's see what is World 2 and why we need it for the clone. So basically the Clone 6 comes with its new frontend we name it as the World 2. So basically we want to know that why we need World 2, because we already have the clone and all the things are already present. So before World 2, let's talk about the clone, because I'm working into the clone community for past 2.5 years. So I know that if you talk to me about the clone, I really like it and I think that I love it. So what is clone? So clone is a content management software from 1999. So as you can see that if you are the recent developer working into this environment, you will not get any more software which is generally present from the 1999. Absolutely, most of the programming language the PHP, which and the jQuery, which comes famous into the 2000 or 2004 basics, it's already been concluded and almost people are migrating from that part. So from here on, I will speak into the Hindi so that our Hindi audience will be get together and know that. So maybe I am doing this for the Hindi, might be you not understand it, but reading my slide you get it what I am talking about. So सबसे पहले कि clone क्या होता है? Clone जो है एक management software है जो कि 1999 से बना हुआ है और वो अभी भी काम कर रहा है. और जैसे कि बहुत सारे पुराने लैंग्वेज है जैसे PHP है, jQuery है, जो 2000-2004 में बहुत फेमस थे, लेकिन आज के युग में सब लोग अब उतना यूज नहीं करते. अगर आप jQuery का ट्रेंड भी देखो तो डाउनवर्ड में चला गया है, लेकिन क्लोन अभी भी यूज हो रहा है और सबसे बिगर इवेंट में हो रहा है. आप NASA की वेबसाइट देख लो, आप FBI का साइट देख लो, आप CIA का साइट देख लो, सब जगह क्लोन यूज होता है. अगर आप जर्मनी और यूरोपियन कंट्री को देखोगे तो वहां पर सबसे ज्यादा क्लोन से ही चलता है. तो उसके बाद हम लोग समझते हैं कि ठीक है, क्लोन जो है सर कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है. सबसे पहले हमको ये जानना होगा कि कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होता क्या है. तो कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है, उसको हम लोग ऐसे ही अगर CMS कहते हैं शॉर्ट फॉर्म के लिए, जैसे एक्सेसिबिलिटी को इनवाइट करते हैं, तो सेम ऐसे ही अगर कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर नहीं लिखा होता तो हम उसको बोल देते हैं कि वो एक CMS है. लेकिन CMS होता क्या? तो CMS एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसमें आप कोई भी कंटेंट जो वेब पे मौजूद है उसको आप क्या कर सकते हो, एडिट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, पब्लिश कर सकते हो, रिव्यू कर सकते हो, अलग अलग परमिशन देख सकते हो, ये सब तुम काम कर सकते हो, लेकिन विदाउट द नॉलेज ऑफ एनी टेक्नोलॉजी. अगर मैं एक फिजिक्स का प्रोफेसर हूँ और मैं किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ा रहा हूँ तो मुझे जानने की जरूरत नहीं है कि रिएक्ट क्या होता है,
और मुझे उसको कैसे डेवलप करना है, मुझे सिंपल सा एक ब्लॉग लिखना है जिसपे मैं काम कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ वो एक डेली पब्लिश होगा कि मैंने एक दिन में क्या किया, तो उसके लिए क्या चाहिए, मैं उसके लिए रिएक्ट थोड़ी सीखूंगा, फिर मेरा काम क्या करूंगा, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर जनरली यूज होता है, और इसमें आपको कोई टेक्निकल स्किल नहीं होता, आप अपना आराम से जो भी है कि आप अपना एडिटिंग कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, अगर आपका कुछ चेंज हुआ तो भी आप कर सकते हैं। सो लेट्स टॉक अबाउट द वोल्टो, सो अब हम बात करते हैं वोल्टो के बारे में। सो सबसे पहले बात की वोल्टो और क्लोन में दोनों में डिफरेंस क्या है। सो वोल्टो जब क्लोन था तो हम वोल्टो क्यों लाए, वोल्टो है तो क्लोन क्यों लाए, तो दोनों में रिलेशन क्या है। तो वोल्टो जो है सो फ्रंट एंड एंड ऑफ क्लोन 6। सो व्हाट डू वी मीन बाय लाइक कि हमें क्या पता चला कि फ्रंट एंड क्या होता है। सो जनरली क्या होता है कि क्लोन में हमारे पास पहले से यूआई और सब चीज है जो कंटेंट मैनेजर सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करता है, लेकिन वोल्टो जो है सो पूरा एक रिएक्ट कंपोनेंट पे बेस्ड है। वो क्या करता है कि जो क्लोन में जो डेटा हमारे पास कंटेंट करता है उसको बस शो करता है और उसके साथ एक एडिशनल फीचर प्रोवाइड कराता है, इसलिए हम लोग कहते हैं कि फ्रंट एंड है। जनरली हम लोग डेटा परमिशन कुछ भी है वो सब हम क्लोन में ही स्टोर करते हैं, लेकिन वोल्टो जो है सो उसको शो करता है और उसमें आप मॉडिफिकेशन वोल्टो के साथ भी आप कर सकते हो। सो क्लोन 6 में हम लोग क्या कर रहे हैं कि वी आर डेवलपिंग द मॉडर्न यूआई। तो जो पहले अगर आप क्लोन का देखोगे तो जो यूआई है तो जनरली वो टैल बेस्ड टेम्पलेट नहीं होता था, जो अगर आप देखोगे टैल बेस्ड टेम्पलेट का हिस्ट्री वो 1999 2000 के टाइम में लोग यूज करता था। अब वो चीज अगर मैं जैसे प्रोग्रामिंग सिखाऊंगे तो बोलेगा कि भाई टैल बेस्ड टेम्पलेट सीखो, सिंपल सा व्यू बनाने के लिए क्लोन में भाई कौन करेगा, कोई नहीं करेगा, तो समय के साथ सबको चेंज होना पड़ता है, तो क्लोन को भी चेंज होना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि अभी जैसे रिएक्ट फेमस है, सभी लोग रिएक्ट जानते हैं, अगर तुमको रिएक्ट का नॉलेज है तो तुम क्लोन में आराम से कंटेंट मैनेजर सॉफ्टवेयर बना सकते हो। इसलिए क्या किया कि लोग हम लोग जो है सो पेस्ट टैल पेस्ट टेम्पलेट से निकल के हमने वोल्टो बनाया। तो अब हम लोग कुछ फोटो देखते हैं कि जो ओल्ड और नया फ्रंट एंड में क्या अंतर है। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि ये मेरा नया फ्रंट एंड है, इसमें आप देख सकते हो कि इसमें एक बूस्टिंग टाइप का न्यू फीचर टाइप का एक अट्रैक्टिवनेस है, जबकि अगर आप ओल्ड बैक एंड देखोगे ओल्ड फ्रंट में देखोगे तो ये आपको पहले से ही देख के लग रहा है कि हाँ भाई ये 1999 और 2005 का यूआई, अब ये यूआई चेंज हो गया, आप सब लोगों को क्या चाहिए, अब वे सिर्फ कंटेंट शो नहीं करता, अब वे अब जो भी कंटेंट होता है वो अब इंटरेक्टिव होना चाहिए, इंटरेक्टिवनेस होना चाहिए आपके वेब में, तभी जाकर वो आप जो भी है कस्टमर को रिटेन कर सकते हो या फिर जो यूजर वो ज्यादातर यहाँ पे बिता सकता है। तो आप क्लियरली दोनों के डिफरेंस देख सकते हो, लुक एंड फील एंड फीचर्स के क्या दोनों में कितना डिफरेंस है और वो क्या क्या कैपेबिलिटीज प्रोवाइड करता है। वोल्टो सिर्फ फ्रंट एंड ही चेंज नहीं करता, उसके साथ आपको बहुत सारी चीजें मिलती हैं जो मैं आपको आगे बता दूंगा। तो वोल्टो क्या करता है, वोल्टो आपको और एक इनबिल्ट एडिटर प्रोवाइड करता है, ठीक है, जो कि मोर यूजर फ्रेंडली है और पावरफुल है। तो अगर आप किसी भी कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर यूज करते हो, भले वो ड्रूपल हो, जूमला हो, कुछ भी हो, आप कंटेंटफुल हो गया, अगर कैचअप पे काम करते हो तो आपका कंटेंटफुल होगा, हौसला होगा, ये सब जितने भी कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है उसमें क्या होता है कि आपको एडिटर मिलता है, लेकिन वो एडिटर जो आपको मिलता है उसमें आपको एक टेक्स्ट बॉक्स मिलता है डिफरेंट टाइप ऑफ इनपुट टाइप, अगर ईमेल है तो ईमेल वाला बटन है, चेकबॉक्स है तो चेकबॉक्स वाला बटन है, अगर उसमें तुम्हें लिस्टिंग करना है तो लिस्टिंग में जाकर उसको सेलेक्ट करना पड़ता है, लेकिन अगर आप वोल्टो में करोगे ना तो वो सिंपल सा आपको एक वर्ड पैड जैसा एडिटर है कि आपको जो भी लिखना है क्लिक करते जाओ, जैसे आप वर्ड यूज करते हो वैसे यूज करो, सेलेक्ट करना है सेलेक्ट करके लिस्टिंग चूज करो और तुम्हारा वो हो जाएगा। इसलिए कि अब इसमें देखो डिसाइडिव फीचर क्या है कि अब जो लोग है वो पुराने नेचर के नहीं चाहते, अब लोग इंटरेक्टिवनेस सोचते हैं, तो आप भी अभी भी आपके अगर क्लोन में वही पुराना सा होता है जिसमें आप सेव कर रहे हो क्लिक कर रहे हो टेक्स्ट बॉक्स है तो वो आप लोग यूज नहीं करना चाहते, लेकिन अगर आप उनको ऐसा कहोगे कि भाई जैसा तुम वर्ड में लिखते हो वैसा तुमको लग रहा है वो फील और उसके साथ तुम और एडिशनल चीज कर सकते हो, तो वो क्या है बेनिफिट। तो ये था हमारा ओल्ड एडिटर जिसमें तुम देख सकते हो कि एक टैग लाइक फीचर है, कि स्टैंडर्ड है, कैटेगराइजेशन है, फिर हम टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है, उसमें डालो और सेव करो तुम्हारा कंटेंट में सेव हो जाएगा, और इसमें सब टैग बेस्ड फीचर है कि आप हर एक आपको कुछ भी सेलेक्ट करना था वो टैग सेलेक्ट करना और फिर टैग के अनुसार आपको जो भी कुछ करना होगा तो आपको टैग के अनुसार ही करना होगा। और ये है हमारा नया एडिटर। अब ये आपको एडिटर जो भी दिख रहा है इसमें क्या दिख रहा है कि आपको यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आपको एक टाइटल दिख रहा है कि आप टाइटल लिख सकते हो, तो उसके नीचे आप कुछ भी उसके हिसाब से कंटेक्ट लिख सकते हो, उसके बाद आपको एक इमेज अगर डालना है तो आप उसी टाइप इमेज डाल सकते हो,
जबकि पुराने कंटेंट में क्या जाना पड़ेगा, आपको जाके पहले ईमेल में जाना पड़ेगा, ईमेल अपलोड करना पड़ेगा, ईमेल कंटेंट टाइप करना था, फिर आपको उसमें लिंक करना पड़ेगा, लिंक करने के बाद आप वो देख सकते हो। तो वोल्टो का तो सबसे मेन सेलिंग पॉइंट क्या है कि आपको वही मिलता है जो आप देखते हो। अगर आप एक एडिटर हो, आप कुछ भी एडिट कर रहे हो और उसको आप जब सेव करो तो सेम टू सेम एग्जैक्ट 1:1 आपको जो एडिट में दिखेगा वही आपको व्यू में दिखा जाता है। इससे क्या होगा कि आप जो प्रेजेंट करना चाहते हो वो बहुत अपने कॉन्फिडेंशियल के साथ कर सकते हो कि भाई मैं ये व्यूअर को दिखाना चाहता हूँ और यही व्यूअर मेरा देखेगा। लेकिन अगर आप वर्डप्रेस यूज करते हो, अगर वैसे कुछ यूज करते हो, तो उसमें क्या होता है कि आपको प्लगइन्स मिलता है, प्लगइन के कारण आप मॉडिफाई करते हो, चाहे इमेज कंटेंट हो करते हो। इसलिए इसमें आप देख सकते हो कि न्यू एडिटर का क्या बेनिफिट है। निलेश सर आपको और अच्छे तरह से बता पाएंगे कि न्यू एडिटर कैसे यूज होता है। अब उसके बाद तो ये तो हो गया एडिटर, लेकिन उसके बाद वोल्टो क्या करता है? तो वोल्टो जो होता है तुमको एक और एक्स्ट्रा फीचर प्रोवाइड करता है कि तुम अपने वेबसाइट को जो कंटेंट हो उसको तुम क्या कर सकते हो, एक नए वे से प्रेजेंट कर सकते हो। और उसको हम लोग नए वे को क्या बोलते हैं, ब्लॉग्स। ठीक है, तो ब्लॉग्स कुछ भी हो सकता है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ब्लॉग्स होता क्या। तो जनरली कोई भी यूआई बनता है, ठीक है, तो यूआई का एक प्रॉपर सिस्टमैटिक होता है। यहाँ पे एक इमेज जाएगा, जो भी आप फिगमा डिजाइनर हो चाहे आपका डिजाइनर होगा वो आपको यही देगा कि भाई ये डिजाइन हो और इस डिजाइन से तुमको इम्प्लीमेंट करना है। तो सिर्फ आपको एक फ्रंट पेज का तो फिगमा मिलेगा नहीं, आपको हर एक कंटेंट टाइप का मिलेगा। तो यहाँ पे अगर मैं एक एग्जांपल दूं ब्लॉग कंटेंट टाइप का, तो ब्लॉग कंटेंट टाइप में आपको क्या चाहिए, एक टाइटल चाहिए, एक इमेज चाहिए, और इमेज के साथ आपको क्या चाहिए, टेक्स्ट चाहिए कि आप उसके बारे में क्या लिखना चाहते हो। लेकिन उस टेक्स्ट में भी आपको क्या चाहिए, बहुत सारे टेक्स्ट एडिटिंग फीचर चाहिए, लिस्टिंग चाहिए, ब्लॉग पोस्ट चाहिए, कॉल आउट चाहिए, और ये सब के फीचर है। ये सब फीचर तो आपको मिलते ही है, साथ में आप क्या करते हैं कि मैं इमेज नहीं एक वीडियो भी उसमें डालू ताकि लोग मुझे अच्छे से दिख पाए कि ये वीडियो कैसे चलता है। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि ये जो स्पेसिफिक कॉन्टेंट है, और माई चार मान लो आप ब्लॉग बना के आपको एक इमेज चाहिए और मैं एक न्यूज आइटम बनाना चाहता हूँ। न्यूज आइटम में क्या होगा, एक हेडलाइन होगा, हेडलाइन के नीचे क्या होगा, खूब अच्छा जो भी उस न्यूज से रिलेटेड एक इमेज होगा, उस इमेज के नीचे उसका कंटेंट होगा कि भाई क्या क्या न्यूज हुआ नहीं हुआ। अगर आप इवेंट कराना चाहते हो तो इवेंट में क्या होगा, एक इवेंट का नाम होगा, डेट एंड टाइम होगा, डेट एंड टाइम के बाद इमेज होगा, इमेज के बाद आप एक वीडियो भी डालोगे कि भाई पिछले साल जो इवेंट हुआ था देखो कितना मजेदार हुआ, क्या आप उसमें भाग लेना चाहते हो नहीं लेना चाहते हो। अगर आप ये कंटेंट देखोगे और आप क्या हो, आप एक कंपनी बेस्ड हो और इंटरप्राइज बेस्ड हो, तो आपको तो ये कंपनी में आपको होगा कि कोई ब्लॉग लिखेगा, कोई न्यूज आइटम लिखेगा, कोई इवेंट लिखेगा, तो आप उसको कैसे इंट्रोड्यूस करा सकते हो। और वो सब के लिए अगर आपके पास एक डेवलपर नहीं है जो आपको पर्टिकुलरली ये सब अपडेट कर, कैसे कर सकते हो, तो हम लोग क्या करते हैं, इस सब पर्टिकुलर जो भी एक एटॉमिक यूआई है उस एटॉमिक यूआई के लिए हम लोग ब्लॉग बना देते हैं। जैसे कि हम एक इमेज ब्लॉग बना सकते हैं, एक वीडियो ब्लॉग बना सकते हैं, एक टेक्स्ट ब्लॉग बना सकते हैं, एक पैराग्राफ ब्लॉग बना सकते हैं, एक हेडलाइन ब्लॉग बना सकते हैं, और आपको जिस भी कंटेंट टाइप में हो आप उसमें यूज करो और उसको रियूजबल बनाओ और पूरे वेबसाइट में यूज होता है। इससे क्या होता है कि आपका जो यूजर जो होता है ना वो बहुत पावरफुल हो जाता है। पावरफुल करने का क्या मतलब होता है कि अगर जैसे मैं एक फिजिक्स प्रोफेसर हूँ और फिजिक्स प्रोफेसर अगर आपको स्पिन का कॉन्सेप्ट समझा रहा है, जैसे मास और केजी का होता है और के का वैल्यू और स्टिफनेस का वैल्यू होता है, तो उसमें क्या होता है, आप जनरली किसी कंटेंट टाइप को अगर आप यूज करते हो तो उसमें आप क्या कर सकते हो, डिफाइन कर सकते हो कि मास कितना है, 100 केजी का है, स्टिफ इतना है, देखना कैलकुलेट करो। लेकिन आज के युग में सबको क्या चाहिए, इंटरएक्टिवनेस चाहिए कि आप उसे प्लेफुल कर सको। आप किसी भी वीडियो में देखो वीडियो कितना चेंज हो गया, पहले वीडियो क्या था सिंपल सा एक शॉट का था, लेकिन अब देखोगे तो मल्टीपल अराउंड सब शॉट आ रहा है, 360 डिग्री कैमरा आ रहा है। ये सब क्यों आ रहा है, क्योंकि ये क्या कर रहा है, आपको इंटरएक्टिवनेस बना रहा है। तो वोल्टो क्या करता है, वोल्टो कुछ नहीं है, वोल्टो एक रिएक्ट कंपोनेंट है, वो रिएक्ट कंपोनेंट को लेता है और उसको रेंडर करता है। तो उस रिएक्ट कंपोनेंट में आप कुछ भी यूज कर सकते हैं। अगर मुझे फिजिक्स टीचर हो और मुझे थोड़ा सा भी नॉलेज है रिएक्ट का, तो मैं क्या करूंगा, मैं फिजिक्स की किसी भी लाइब्रेरी का यूज करके मैं वैसा इंटरेक्टिव बना सकता हूँ, जिसमें क्या कर सकता है, मेरे बच्चे जाएंगे चाहे कोई भी मेरा रिसर्च करना था तो डिफरेंट चेंज भी कर सकता है। वो जनरली सिर्फ एक डेटा के बेसिस पे ये नहीं कर रहा है कि अच्छा इन्होंने लिख दिया वो सही है, वो चाहेगा तो 10 KG 100 KG कर सकता है, मास बढ़ा सकता है, स्टिफनेस बढ़ा सकता है, बेस्ड ऑन डैट कितना फोर्स होगा वो जनरेट कर सकता है। तो वो ये जो फीचर है आपको किसी भी कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर में नहीं मिलेगा, क्योंकि ये उपलब्धि नहीं है कि आप पर्टिकुलर अपना एक ब्लॉग बनाकर उसमें डाल सको। सो अगर आप यही सब चीज अगर आप क्रोम पे करना चाहोगे कि आपको ऐसा एडिटर मिले, आपको ऐसा इतना पावरफुल मिले, इतने आपको ब्लॉग्स मिले,
ये सब सारे जो ब्लॉक्स हैं वो क्या थे, मिसिंग थे क्लोन में। और जैसे जैसे टाइम पास होता है, अगर आपने चेंज हो गए तो क्या हो जाएगा, ऑब्सोल्यूट हो जाएगा, भले वो सॉफ्टवेयर हो चाहे आप खुद हो। अगर आप कुछ समय के साथ चेंज नहीं हो रहे तो अभी एक दिन आएगा ऐसा कि अभी ऑब्सोल्यूट हो जाएगा, आपकी किसी को जरूरत नहीं होगी। इसी के लिए ये सब सॉल्यूशन को करते हुए देखते हुए हमने जो क्लोन कम्युनिटी ने सो वोल्ट को बनाया। So, अगर आपको मैं आपको दिखाना चाहूँ तो यू कैन ट्राई वोल्टो बाय गोइंग टू दिस लिंक। सो लेट मी गिव यू सम क्विक डेमो लाइक हाउ वोल्टो वर्क्स, लुक्स एंड फील्स। सो इफ यू गो देयर, दिस इज आवर डेमो साइट, यू कैन क्लियरली सी दैट लाइक वी हैव द ऑल द कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर लाइक दिस, लाइक यू कैन लॉग इन, you can search the site, we have the breadcrumbs and here is the data and here is the navigation. So if you want login and agar aap login karna chahte hain to the password admin admin hota hai to main admin admin daal dunga, main login ho jaunga aur aap dekh sakte ho ki jo clone jo hai so pehle se bahut sare content type ke sath aata hai, to aap usme se dekh sakte ho ek page content type hai, ek news item content type hai, agar aapko news content type chahiye to aap title kuch bhi daal do, jaise ki mera ek news hai, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि न्यूज किस दिन पब्लिश होना चाहिए, तो आप पब्लिश तो किस दिन वो न्यूज एक्सपायर हो जाना चाहिए, कि अगले दिन अगर एक्सपायर होना चाहे तो ये आपका एक न्यूज आइटम हो गया। फिर इसके साथ क्या है, आपका इमेज है, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, कोई भी टाइटल डाल सकते हो, कुछ भी डिस्क्रिप्शन जो भी डालना चाहते हो, आप फाइल चूज करोगे और अगर आप सेव करोगे तो आप ये देख सकते हो कि क्या कि हमारा क्या आ गया, एक इमेज टैग का इमेज हमारा अपलोड हो गया। ठीक है, तो आप ऐसे ऐसे जितने इसमें अगर आप जितने भी कंटेंट टाइप देखोगे, इसमें कितने सारे कंटेंट टाइप है, देखो इवेंट है, फाइल है, फोल्डर है। फोल्डर किस लिए यूज करते हैं, फोल्डर के अंदर तुम बहुत सारे चीज इस्तेमाल कर सकते हो। और उसके बाद ये तो हो गया तुम्हारा सिंपल सा कि अगर तुम्हारा एक क्लोन मिल गया तो क्लोन का जो कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है वो ऐसा दिखता है। अगर तुम इसका एडिटिंग करने जाओ, जो कि मैं बोला था एडिटिंग, जो दिनेश सर और कहराइयों में बात करेंगे कि इसका क्या फीचर और क्या नहीं फीचर है, जिसमें आप देख सकते हो कि जैसे आप वर्ड में डालते हो, जैसे वर्ड में आपको लिखना है, लिख के सेव करो, सेव करो, देखो आपको सेम टू सेम उतना ही आपको दिख जाएगा। तो इसमें क्या है कि आप ये सब आप यूज कर सकते हो कि आप तो जैसा देख रहे हो वैसा ही आपको दिख रहा है और आप उसमें लिख रहे हो। और बेसिकली और उसके बाद मैंने आपको ब्लॉक्स बताया था कि ब्लॉक्स क्या होता है। तो जैसे ब्लॉक्स में क्या होता है कि हमारे पास ब्लॉक्स है, जैसे कि इमेज ब्लॉक मेरा है, लिस्टिंग ब्लॉक है, वीडियो ब्लॉक है, ग्रिड ब्लॉक है, जिसमें क्या कर सकते हो, आपको बहुत सारे ग्रिड बना सकते हो। जैसे मुझे दो इमेज चाहिए तो दो इमेज गया और मैंने इमेज सेलेक्ट किया, यहाँ पे आपको इमेज आ गया। तो इसमें आप तरह तरह के जितना यूआई है आप वो सब बना सकते हो, तो जैसा लिखा आपको वैसा ही मिला। तो जनरली जो वोल्टो बनाने का मेन मकसद यही था कि जो भी आप जो अभी के जमाने में जो भी एडिटर है उनको इंट्रैक्टिवनेस मिले, वही पुराना वाला सस्ता सा नहीं मिले कि आपको जाना है और एडिट करना है आपको वही मिले। अगर तुम चाहते हो तो तुम इसको चेंज भी कर सकते हो, ये सब कुछ बेनिफिट है। और वोल्टो जो है सब क्लोन के वो सारे फीचर एडिट करता है जो पहले से क्लोन में मौजूद है। जैसे क्लोन के कुछ अच्छे से फीचर्स क्या है, परमिशन। तो परमिशन का ये मतलब होता है कि जैसे कि अगर कोई एक ब्लॉक कंटेंट टाइप है, ब्लॉक कंटेंट टाइप कोई एडिटर लिख सकता है, ठीक है, लेकिन वो पब्लिश नहीं कर सकता, और जब तक कोई पब्लिश कर नहीं सकता उसको कोई भी एनोनिमस यूजर नहीं देखना चाहिए। अगर इसके लिए अगर आप यूज करोगे अगर कोई कंटेंट मैनेजमेंट, तो हर एक कंटेंट मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर के पास ये सिस्टम होता है प्राइवेट और पब्लिश का। लेकिन इसके साथ साथ क्लोन आपको क्या देता है कि आप खुद का एक वर्कफ्लो बना सकते हो और वर्कफ्लो यूज कर सकते हो। तो जैसे कि अगर आप एग्जांपल देखोगे तो क्लोन का अगर आप देखोगे तो इसके साथ आपको क्लोन के साथ आपको बहुत सारे कंट्रोल पैनल्स भी मिल सकता है। तो जो भी कंट्रोल पैनल है, जैसे कि अगर आप लैंग्वेज हो तो क्लोन का एक और अच्छा सा सेलिंग पॉइंट क्या है कि वो इंग्लिश के साथ साथ डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में भी उपलब्ध है। तो इसके लिए ये है, तो ये क्लोन तुम टेस्ट कर सकते हो। और इसमें और सारा फीचर्स है, जैसे कि यूजर्स है, कंटेंट टाइप है, जैसे कि तुमको अगर कोई नया कंटेंट टाइप बनाना है तो आप सिंपल सा डेक्सटर्टी कंटेंट टाइप जाके आप एक नया से खुद से वेब बेस्ड से आप कंटेंट टाइप बना सकते हैं और उसका यूज कर सकते हैं। तो ये बेसिकली क्या है कि क्लोन जो भी हमने वोल्टो इसी के लिए बनाया था कि जो भी जो पुराने जैसे कि फीचर्स हैं
उनको रिप्लेस करके एक नया लुक एंड फील में हम लोग बोल्टो को और फ्लोन का जितना भी सिस्टम है वो हम लोग ज्यादा से ज्यादा यूज करें और वो सारे फीचर को इनहेरिट करके हम लोग एक मॉडर्न लुक से बनाए। और इसमें जितना भी टेक्नोलॉजी यूज हुआ है वो जनरली जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी और मॉडर्न फ्रेमवर्क है, जैसे रिएक्ट हुआ है, सर्वर साइड कंपोनेंट रेंडरिंग है, जो भी है। और आपको ये सारे लुक एंड फील आपको सेम टू सेम वैसे ही मिलते हैं जैसे फ्लोन के, और फ्लोन के सारे फीचर्स भी आपको मिलते हैं। इसलिए जो जनरली जो इस बार का जो फ्लोन 6 है उसके साथ बोल्टो जो है सो डिफॉल्ट कंटेंट है। और जो बोल्टो जो है फ्लोन दोनों कैसे इंटरेक्ट करते हैं, तो जनरली बोल्टो क्या है, बोल्टो फ्रंट एंड है और जनरली वो अपना सारा चीज किसे कंज्यूम करता है डेटा को, वह फ्लोन रेस्ट एपीआई के थ्रू कंज्यूम करता है अपना पूरा डेटा को। तो जनरली सिंपल सा बात, इसी के लिए हमने ये छोटा सा इवेंट कराया था और ये मैंने समझाने की कोशिश की कि फ्लोन और बोल्टो में क्या रिलेशन है और फ्लोन बोल्टो हमें क्यों चाहिए। दैट्स इट, थैंक यू। अभी बंद करें, रीड कर।